राज्य रे धीरे धीरे कमुछि वर्षा 3 रु 4 दिन मध्यरे वर्षार परिमाण कमिबो बोली भुवनेश्वर आंचलिक पाणीपाग केन्द्र पक्षरु सूचना दिया जायछि। तेबे घूर्णिबलय प्रभाव रे राज्य रे किछि स्थान रे वर्षा होई पारे। आज उत्तर ओडिशार अनेक स्थान रे हालुकारू मध्यम धरणर वर्षा नै संभावना रही। सेहीपरि दक्षिण ओडिशार किछि स्थान रे वर्षा होई पारे। केतेक स्थान रे घड़घड़ी सहित मध्य वर्षा हेबार संभावना रही। एथिपाई बालेश्वर, भद्रक, जाजपुर, केन्द्रापड़ा, कटक, जगतसिंहपुर, खोर्धा, पुरी, नयागढ़, कंधमाल, अनुगुल, ढेंकानाल, केन्दुझर, मयूरभंज, सुंदरगढ़, झारसुगुड़ा, गंजाम, गजपति, कोरापुट, मालकानगिरी, नवरंगपुर और नुआपड़ा को येलो वार्निंग जारी करा जायछि।